मित्र नमस्कार मी पुरुषोत्तम आवारे पाटील तुम्ही बघताय रोखोक अनेकदा अंधश्रद्धा निर्मूलन चळवळीचं काम करीत असताना हा एक आरोप सातत्याने होतो आहे की तुम्ही सगळे अन्निस्वाले हे केवळ हिंदू धर्माच्या विरोधातच बोलता मुस्लिमांच्या अंधश्रद्धा ख्रिश्चनांच्यामधल्या अंधश्रद्धा किंवा इतर धर्मियांच्या अंधश्रद्धा तुम्हाला दिसत नाहीत का अगदी श्याममानवांपासून तर सर्वांनी याची सविस्तर उत्तर दिलेली आहे परंतु तरीही अनेकांना असं वाटत असते की केवळ तुम्ही हिंदू धर्माच्या अंधश्रद्धांविषयी बोलता त्याचं एक प्रमुख कारण आहे की मॅक्झिमम कार्यकर्ते जे आहेत अंधश्रद्धा निर्मूलन चळवळीमध्ये काम करणारे ते सगळे कार्यकर्ते प्रामुख्यानं हिंदू धर्मी असल्यामुळे आपल्या धर्मातल्या अंधश्रद्धांची चिकित्सा अगोदर केली पाहिजे या पद्धतीचा विचार त्याच्या मागे आहे म्हणून त्या संदर्भात लोक बोलतात आता एक प्रश्न हाही विचारला जातो की ख्रिश्चनांच्या ज्या पादऱ्यांच्या ज्या धर्मसभा होतात त्या धर्मसभांमधून जे दावे केले जातात की अंधे देखणे लगते आहे लंगडे दौडणे लगते आहे गुंगे बोलणे लगते आहे खरोखर येशू ख्रिस्ताची प्रार्थना केल्यामुळे किंवा येशू ख्रिस्ताशी एकरूप झाल्यामुळे अगदी ख्रिश्चन धर्म स्वीकारल्यामुळे त्या प्रार्थना सभांमध्ये गेल्यामुळे हजेरी लावल्यामुळे खरोखर असे चमत्कार घडतात काय मित्रो अभी चमत्कार अजिब घड़त नहीं कारण भी मानसा का है प्राध्यापक श्यामान सन्दर्भ प्रश्न एक कार्यकर्त प्राध्यापक श्यामान देखिए क्रिश्चियनिटी में एक परंपरा चलते आई है जिसको हम फेथ हिलिंग कहते हैं और उसके आधार पर बड़े पैमाने पर धर्म प्रसार भी किया गया है जिसको चंगाई सभा कहते हैं बहुत बड़े बड़े पोस्टर्स लगते हैं लोगों को निमंत्रण दिया जाता है सभी धर्मों के लोगों को निमंत्रण दिया जाता है अंधा चलने लगेगा बहरा सुनने लगेगा बहरा सुनने लगेगा लंगड़ा चलने लगेगा इस ढंग की भी एडवर्टाइजमेंट पहले होती थी और बड़े पैमाने पर लोगों को इकट्ठा किया जाता है उनके सामने ऐसे कुछ केसेस सादर किया जाते हैं यानी ऐसे केसेस रखे जाते हैं कि जो लोग स्टेज पर आकर कहते हैं कि हमको दिखता नहीं था हमको दिखने लग गया जीजस क्राइस्ट के कारण जीजस क्राइस्ट की कृपा के कारण बहरा कहता है कि मैं सुनने लगा हूं लंगड़ा चलने लगा हूं ये सब झूठे केसेस होते हैं ये बहुत बड़ी बदमाशी चलते रहती है जिसको हमने कई बार एक्सपोज किया है लेकिन चंगाई सभा में यह कहा जाता है कि आप अपने आप को जीसस क्राइस्ट को समर्पित कीजिए और आपको यह डिजीज से मुक्ति मिलेगी सभी प्रकार के डिजीज से मुक्ति मिलेगी इसके साथ कहा जाता है पहले झूठ बातें लोगों में प्रभाव निर्माण करने के लिए बताई जाती है लोग बहुत इंप्रेस होते हैं कि भाई ये तो गूंगा बोलने लगा है तो मेरी तो क्या थोड़ी सी बीमारी है वो तो ठीक ही हो जाएगी और जिस ढंग से वो वातावरण क्रिएट करते हैं उस वातावरण के कारण लोग काफी सजेस्टिबल बन जाते हैं सजेशन लेते हैं और सजेशन के परिणामों के कारण जितने आपको बीमारियों के क्षेत्र में फायदे मिलते हैं उतने फायदे मिलते हैं और जिन लोगों को फायदा मिलता है फिर उनको बाद में बराबर पकड़ा जाता है उनको कहा जाता है कि जीसस के शरण में आओ तो आप हमेशा बीमारी से मुक्त हो जाओगे और इस चंगुल में कुछ लोग आते हैं नहीं आते हैं ऐसा नहीं है और फिर स्पॉन्टेनियस धर्म परिवर्तन भी इसके जरिए हो सकता है एक एक्टिव फेथ हिलिंग की प्रक्रिया है अब यह बात अच्छी है क्या बिल्कुल अच्छी नहीं है इसमें जीसस क्राइस्ट को समर्पित करने का कोई प्रश्न नहीं है उसके कारण ये फायदे नहीं मिलते ये तो एक साइंस का गलत इस्तेमाल करकर लोगों को बरगलाना है अब दूसरा सवाल है इससे फायदे मिलते कि नहीं मिलते अंधा नहीं देखने लगेगा बहरा नहीं सुनने लगेगा लंगड़ा नहीं चलने लगेगा लेकिन कई बीमारियों के बारे में फेथिलिंग की प्रक्रिया से फायदे मिलते हैं मिल सकते हैं क्योंकि सजेशन का हमारी बीमारियों पर बहुत परिणाम होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू इन्होंने जो वर्गीकरण किया बीमारियों का वो तीन वर्गों में किया है पहला साइकोलॉजिकल बीमारियां जिनको हम मानसिक बीमारियां है कहते हैं हिस्टीरिया जैसी बीमारी है दूसरा पेरोनिया भी होता है मानसिक बीमारियों में दूसरा साइकोसोमैटिक डिजीजेस मनोकायिक बीमारियां जो बीमारियां शरीर पर दिखती है लेकिन जिसमें साइकोलॉजी का रोल बहुत महत्व का होता है ऐसी बीमारियां हमारा ब्लड प्रेशर है हार्ट डिजीज है स्किन डिजीजेस है ऐसी कई बीमारियां हैं जो साइकोसोमैटिक होती है तुम्हारा लक्ष्य आलच कि धर्मसभा है हिंदूच मुस्लिमांसो ख्रिश्चना आसो ता धर्मसभा आधार त्याच्याद्वारे जे अतिरंजित दावे केले जातात चमत्काराचे दावे केले जातात या दाव्यांमध्ये काहीही तथ्य नसते हे सगळे दावे धादांत खोटे असतात त्याच्यामुळे हिंदूंच्या मुस्लिमांच्या किंवा ख्रिश्चनांच्या कोणत्याही दाव्यांवर कोणत्याही चमत्कारांच्या दाव्यांवर जाऊ नका तुमचा कोणताही रोग तुमचं कोणतंही व्याधी हे देव किंवा धर्म किंवा धर्मसभा किंवा प्रार्थना बरी करू शकत नाहीत ते बरं व्हायचं असेल तर त्याच्यासाठी ते ते योग्य पद्धतीनं उपचार करावे लागतात तरच ते बरं होतं मित्रांनो हा व्हिडिओ आवडला असेल तर रोखोक या चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि या व्हिडिओला लाईक आणि शेअरसुद्धा करा तोपर्यंत नमस्कार